खांसी, बुखार, जुकाम का हर मरीज कोरोना वायरस का शिकार नहीं होता, लेकिन उसकी स्वास्थ्य विभाग द्वारा जांच पड़ताल करानी जरूरी हो गई है। ऐसा एक मामला थाना मुगलपुरा क्षेत्र के कानूनगोया नदी वाले मंदिर का सामने आया। एक युवक की हालत काफी दिनों से खांसी, जुकाम, बुखार के कारण बिगड़ गई थी, जिसको लेकर कुछ लोग निजी चिकित्सक डॉक्टर शहाबुद्दीन के यहाँ पहुंचे। निजी चिकित्सक के नहीं मिलने के कारण 108 एम्बुलेंस को सूचना दी गई। वहीं थाना मुगलपुरा पुलिस को भी सूचना दी गई। मौके पर पहुंची थाना मुगलपुरा पुलिस और स्वास्थ्य विभाग की टीम द्वारा उसको 108 एम्बुलेंस के जरिए मुरादाबाद के जिला चिकित्सालय में भर्ती कराया गया है। परिजनों का कहना है कि इसकी हालत बिगड़ने के कारण अब पूरे मोहल्ले के लोग और परिवार के लोग परेशान चल रहे थे, जिसकी वजह से उनको स्वास्थ्य विभाग से जांच कराना पड़ रहा है। उन्होंने आगे बताते हुए कहा, ये सांस की प्रॉब्लम है, होली से क्या हमें 1-2 दिन पहले हुई है ये। होली से 1-2 दिन पहले हुई है। तो हमने मोहल्ले में दवाई खिला रहे थे तो हाँ उससे जी। कोई फायदा नहीं हो रहा। अच्छा। तो अब इसकी सांस ज़्यादा उखड़ने लगी तो हम कोई सवारी नहीं मिली, कोई साधन नहीं मिल लिया। हम 112 पे फ़ोन कर रहे हैं, वहाँ तो कोई और रिप्लाई नहीं आ रही है। और क्या हमें रिप्लाई आ रही है तो कोई कह रहा रास्ते में है, कोई आ रहे हैं। तो अभी तक हमें 1.5 घंटा हो गया, अभी तक कोई हमें मिल नहीं रही है। हमारा भैया हुआ है बहुत परेशान है। 108 पे आपने कॉल करी? 112 पे 108 पे भी कॉल करी आप लोगों ने? कोई जवाब नहीं। और मोहल्ले के लोग साथ निभा रहे हैं, यहाँ के लोग बताओ। हाँ, मोहल्ले के साथ निभा रहे हैं, जो आप भाई लोग खड़े हैं यहाँ पे, सब लोग जो हमारे साथ दे रहे हैं।